ओके, जो लोग खांस रहे हैं अपना कॉफ सिरप पे श्री तत्वा का बहुत अच्छा है, वो लिया है? नहीं लिया ना? हाथ उठाइए किस लोगों ने नहीं लिया। अपना 2-3 बार लो, सब ठीक हो जाएगा खांसी। हाँ, कॉफ सिरप, जस्ट टेक द कॉफ सिरप, इट्स वेरी गुड, it's very effective. Take through three times, you will feel better. And this Kasahari Vati also बहुत अच्छा है, वो साथ में रखना। This viral thing and our knock 19, you keep knock 19, these things will help. हाँ, खाने के साथ एक knock 19 ले लो तो बुखार उखार ये सब आएगा नहीं। हाँ, ठीक है।